हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? अभी तो मेरी तबीयत थोड़ा सा सही हो रहा है। और मेरे हस्बैंड तो हमेशा लेके आते हैं फल। डॉक्टर बोले कि पपीता खूब खाओ, फ्रूट ज़्यादा खाओ, फ्रूट सबसे अच्छा है हेल्थ के लिए। मैं ना जुकाम बुखार था तो मैं फल नहीं खाती थी, क्योंकि मैं सोचती थी कि ठंडा है, इससे और भी जुकाम बढ़ेगा, तो इसलिए मैं छोड़ दी थी। कुछ भी साग बनता है वो भी नहीं खाती थी डर के मारा, और फ्रूट भी नहीं खाती थी। तब डॉक्टर ने जब बोले कि फ्रूट ज़्यादा खाओ, इससे सेहत के लिए अच्छा है, और जहाँ तक हो पानी को पियो, तभी बुखार और जब शरीर में ताकत आएगा तभी सब ठीक होगा। तब से मैं खाने लगी, लेकिन डर रही थी कि मैं फ्रूट खाऊंगी तो मेरे को बहुत ज़्यादा खांसी और जुकाम होने लगेगा। और था भी, अब धीरे धीरे कंट्रोल हो रहा है। क्या करें, मैं बहुत तकलीफ हो गई हूँ। ऐसे जब वीडियो बनाने लगती हूँ ना, मेरा जितना कपड़ा है सब ढीले ढाले हो गए हैं, फिटिंग नहीं है। क्या करें, क्योंकि बुखार जुकाम होने के कारण ना मेरे सारे कपड़े ढीले हो गए। कम से कम मैं 12 वजन घट गई। खाइए, आज सभी पपीता खा लीजिए। देखिए, यहाँ तो बाजार का पपीता है, देसी तो है नहीं, लेकिन फिर भी कब का रहता है। देखिए इसका